महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। मैं दिलीप सरोज काशी वाले। आज दोस्तों संडे को मैं यानी कि रविवार को आया हूं बाबा बटुक भैरव के मंदिर, जो कि रथ यात्रा के पास पड़ता है। और बाबा बटुक भैरव जो कि भैरव बाबा के बाल रूप हैं। तो यहाँ पे मंदिर में बाबा के लोग दर्शन करने आते हैं, पूजन करने आते हैं। कितना खूबसूरत है मंदिर का नज़ारा मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर कितना जगमग करता लाइटिंग और हर चीज़ जो बना है यहाँ पे खूबसूरत मतलब दृश्य बाबा के दरबार में मैं आपको लेकर के चलता हूँ। तो इस मंदिर प्रांगण के अंदर जो भी चीज़ें हैं बाबा बटुक भैरव में मैं आपको बताता हूँ और दिखाता भी हूँ, ताकि दोस्तों आप जान सकें बाबा बटुक भैरव के बारे में। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। कमेंट में हमें बताएं आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो की क्वालिटी क्या है, कमेंट में हमें ज़रूर बताएं दोस्तों। तो वीडियो में बने रहिए। मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ बाबा बटुक भैरव का दरबार। तो दोस्तों ये गली है जो कि रथ यात्रा से आती है बाबा बटुक भैरव के दरबार में। आप देख सकते हैं, देखिए बटुक भैरव का पर्यटक विकास के कार्य का लोकार्पण दिनांक 12/2015 ये मंदिर बाबा बटुक भैरव का। दोस्तों चलते हैं बाबा के दरबार में। मंदिर के अंदर सामने आप देख सकते हैं हवन कुंड है। ये है श्री बटुक भैरव मंदिर। देखिए बाबा का मेन मंदिर के सामने है। खूबसूरत कितनी साफ सफाई। ये यहाँ पर बाबा के दरबार में ये यहाँ पर रहते हैं। देखिए घंटों की आवाज़ को आप सुन सकते हैं। मतलब हो रहा है बाबा के दरबार में। चलेंगे बाबा के दरबार में। पहले आपको बाहर की चीज़ें बाबा के दरबार की दिखाता हूँ। ये देखिए बाबा के मतलब बाबा के मंदिर की परिक्रमा करने के लिए व्यवस्थाएं हैं। बाबा का एक बाल रूप मंदिर के पीछे ये देखिए बहुत बड़ा नीम का पेड़ या वृक्ष, दोनों का मतलब एक ही है। ये सामने देख सकते हैं इस मंदिर का खूबसूरत और बाबा का दरबार बाबा बटुक भैरव। मंदिर में बगल में देखिए सामने आप देख सकते हैं कितना बड़ा लगा हुआ है बाबा के दरबार में। ये बच्चे का अवसर आती है। बड़ा अच्छा लग रहा है।
मंदिर प्रांगण के अंदर खंडेश्वर महादेव। ये खंडेश्वर महादेव का मंदिर अभी ताला लगा हुआ है। ये देखिए चल रहा है। दोस्तों बाबा का एक बार बजा दिया जाए। इधर भी देखिए मंदिर में इतनी साफ सफाई, और ये देखिए बाबा का दरबार में बाबा बटुक भैरव मंदिर के अंदर कितनी साफ सफाई है। देखिए भाई साहब हैं बाबा के दरबार में, देखिए साफ सफाई कर रहे हैं, पोछा मार रहे हैं। क्या ही दरबार है। तो दोस्तों ये देखिए खूबसूरत सा बाबा का मंदिर, और ये बाबा का रूप है आदि भैरव महादेव। ये देखिए दोस्तों बाबा का दर्शन कीजिए इतने नज़दीक से। वीडियो तो आपने बहुत देखा होगा, लेकिन इतना नज़दीक का दर्शन बाबा का प्राप्त किसी को होता है। तो दोस्तों ये बाबा आदि भैरव माँ काली के पुत्र हैं। ये देखिए माँ और पुत्र एक साथ एक ही मंदिर एक ही कपाट में। ये सामने पंचमुखी हनुमान जी का मंदिर। चलिए चलते हैं बाबा के दरबार में। एक बार फिर से दोस्तों हवन कुंड के पास से स्टार्ट, यानी कि बाबा के दरबार के एकदम सामने ये हवन कुंड। चलिए चलते हैं बाबा के दरबार में। ये देखिए बाबा बटुक भैरव वाराणसी शहर में विराजमान है। ये जबरदस्त नज़ारा बाबा के दरबार का। ये देख सकते हैं भैया अपना माला दुकान सजा रहे हैं। पहले देखिए बाबा के दरबार में कितना ज़बरदस्त घंटा लगा हुआ है, आप इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। सामने आप देख सकते हैं नज़ारा कितना बड़ा बाबा के दरबार में लगा हुआ है नज़ारा। सामने देख सकते हैं ये है बाबा का समझ आया बाबा का दोस्तों। चलते हैं बाबा के पास। यहाँ के लोगों का मानना है कि इस चौखट से आप कोई भी वरदान मांगेंगे वो आपका खाली नहीं जाएगा, उसको 100% पूरा ही होना है। लेकिन आपका वरदान दिल से मांगा हुआ होना चाहिए। ये बाबा का बाल रूप बाबा भैरव का बटुक भैरव। जबरदस्त ये नज़ारा बाबा के दरबार का।
जो है कि कभी भी आप वाराणसी शहर आएँ बाबा का दर्शन प्राप्त जरूर करें। बाबा का दर्शन करने से आपकी मन को शांति, आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। कभी भी आए दोस्तों, बाबा के दरबार में अपनी मनोकामना रखे बाबा के सामने। आपकी दिल से मांगा हुआ यह वरदान बाबा पूरा करे। मरौली में मेरा भाई पढ़ा है, पूरा खानदान मरौली में पढ़ा है। और ये पढ़ सिटी को क्या लिखे बदमाशी लेवल में दोस्तों बाबा का दरबार बाबा बटुक भैरव से बाहर चल रहे हैं। देखा बाबा बटुक भैरव नाथ का पूरा प्रांगण मंदिर का और बाल लोग। तो दोस्तों कैसा लगा आपको बाबा का दरबार? वीडियो के माध्यम से आपने देखा और बाबा का आशीर्वाद प्राप्त करें। तो वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। हर हर महादेव।